गुड मॉर्निंग टू ऑल। गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग। Next topic is error correction and error detection. My screen is visible to you? Yes, sir. See this one. Suppose sender send data 101010 and receiver receive 100110. It means these two bits are change. Yes or no? Yes, sir. This is yes. Known as this is two bit error, means bust error. This is bust error. When sender sent this data and this bit is instead of one is zero, it called one bit error. In data link layer, error correction and detection both possible in data link layer and transport layer. In data link layer, we consider only hop to hop. What is hop to hop? See, this is the sender, this is connected to a router, this is receiver, this one is hop to hop, this one is hop to hop. And transport layer is considered with end-to-end delivery. What do you mean by the end-to-end delivery? Suppose you are logging in Facebook and send a message to another friend on Facebook. So this communication, Facebook to Facebook, is known as end-to-end communication. So transport layer deal with end-to-end communication and data link layer deal with hop-to-hop. What is error detection message? Where the error? For this we have three methods: parity bit checker, CRC, cyclic redundancy check, and checksum. Below the network layer we use CRC, and above the network layer we use checksum. It means in network layer or transport layer we use checksum, and data link layer we use CRC, cyclic redundancy check. Parity bit checker is obsolete. What is error correction method? Hamming code. This is the these three methods for error detection and for error correction we have method Hamming code. Please mute yourself. Prashant Raj. What is parity bit checker? Please see. You want to transfer data 1010 and we add one bit parity, either 0 or 1. M bit for data and one extra bit
is known as redundant bit. Parity bit is used to detect error. Sender send m plus 1 bits. Suppose you have 8-bit data, you can send one extra bit. It is used for error detection. There are two techniques in parity bit checking. First one is even parity and second one is odd parity. What do you mean by the even parity or what do you mean by the odd parity? Please see. Suppose 10101010, this is our data. If I use parity bit, even parity bit, then we add here zero because number of ones are even. So we use here zero. If I have data 110, then what is the parity bit? If I use even parity, then we count these numbers. These are three, it means odd. Add one parity bit. What is odd parity? If I use odd parity, check. Suppose this is the data. Number of ones are 2. It means number of ones even, but we use odd parity. We add 1. Odd parity. Clear? Even and odd parity is clear? Yes, sir. Another example देख लीजिए, 1010 हम अगर even parity use कर रहे हैं तो parity bit क्या होगी? 0 होगी, ठीक है? Sir, error correction और detection ITC में last semester भी पढ़ाया था. अच्छा, उसमें क्या पढ़ा था आपने? Sir, ये सारे पढ़े थे, parity, checksum, ये सब पढ़ा था sir. ठीक है चाहे तो स्किप कर दीजिए और कुछ पढ़ लेते हैं. स्किप नहीं कर सकते, सीआरसी आपने नहीं पढ़ा है, अभी आप देख लेंगे. डेटा इज 1001, यूज इवन पैरिटी, वी ऐड जीरो, पैरिटी बिट इज जीरो. इफ आई यूज हियर इवन पैरिटी, देन देयर आर नंबर ऑफ वंस इज ऑड, वी ऐड वन पैरिटी. इफ आई यूज ऑड पैरिटी, देन वी यूज वन बिट एज अ parity bit. What kind of error it detect and what are the drawback for this? Note, source and receiver mutually known about the parity mechanism. Parity mechanism. If I source send this one and we use even parity, then what is the parity bit is zero. Because of noise, ये हमारा डेटा गया, बिकॉज ऑफ नॉइज रिसीवर ने ये रिसीव किया. अगेन उसने पैरिटी अप्लाई किया, लेकिन यहां तो नंबर ऑफ वंस कितने हैं, ऑड है, तो ये ड्रॉबैक है पैरिटी चेकर का. दूसरा देखिएगा, और एग्जांपल देखते हैं. मान लीजिए मेरे पास ये डेटा था, मैं इवन पैरिटी ऑड यूज कर रहा हूँ, तो वन मैंने ऐड कर दिया, ये पैरिटी बिट है, मेरा ये डेटा गया, लेकिन हुआ क्या, ये दो बिट चेंज हो गई. तो रिसीवर ने चेक किया, तो फिर से यहाँ उसको इवन नंबर ऑफ वंस मिले, तो उसने सोचा कि डेटा सही है, बट यहाँ क्या हो गया, दो बिट चेंज हुई थी, लेकिन डेटा तो ये करप्टेड है, इसीलिए ये दिस इज द ड्रॉबैक ऑफ द पैरिटी चेकर. It identify only single bit error, not bursty error. तो ये आपका parity checker था. Next आता है cyclic redundancy check. Cyclic redundancy check से बहुत सारे questions gate में पूछे जाते हैं. Cyclic redundancy check क्या होता है? इसमें एक चीज होती है generator polynomial. इसको आप polynomial के form में भी represent कर सकते हैं या binary के form में भी. देखिएगा, ये जनरेटर पॉलिनोमियल है, तो इसको बाइनरी के फॉर्म में कैसे लिखेंगे? इस तरीके से लिखेंगे. अगर मुझे इसको बाइनरी के फॉर्म में लिखना है तो क्या हो जाएगा? 1101. दिस इज द जनरेटर पॉलिनोमियल. सोर्स वांट टू सेंड एम बिट्स एंड देन सेंडर एड आर रिडंडेंट बिट्स. हाउ विल कैलकुलेट आर रिडंडेंट बिट्स कैसे कैलकुलेट करेंगे? देखिएगा,
सेंडर जो है वो m प्लस r बिट्स भेजेगा, r जो है वो रिडंडेंट बिट्स हैं आपकी। अब इसको हम कैलकुलेट कैसे करेंगे, एक कॉमन पॉलिनोमियल होता है, एक कॉमन पॉलिनोमियल होता है जो कि सेंडर और रिसीवर दोनों को पता होता है। सपोज मेरे पास कॉमन पॉलिनोमियल ये है, अगर इसको मैं बाइनरी में कन्वर्ट करता हूँ तो ये आ गया मेरे पास, मतलब पॉलिनोमियल मेरा कितने बिट का है, चार बिट का है, चार बिट का है। तो रिडंडेंट बिट्स कितनी होंगी, एन माइनस वन बिट्स की, एन माइनस वन बिट्स की। देखिएगा लिखा हुआ है आर इक्वल टू एन माइनस वन, वेयर एन इज द नंबर ऑफ बिट्स इन द पॉलिनोमियल जनरेटर, पॉलिनोमियल जनरेटर। मेरा डेटा ये था सेवन बिट का और पॉलिनोमियल ये था चार बिट का, तो मैं कितने रिडंडेंट बिट लगेंगी, मेरे को तीन रिडंडेंट बिट लगेंगी। अब इनको कैलकुलेट कैसे करूंगा वो इम्पॉर्टेंट है, कैलकुलेट कैसे करेंगे वो हम देखते हैं। सेंडर डू ओनली मॉडुलो टू डिवीजन, सेंडर यूज मॉडुलो टू डिवीजन। एक एग्जांपल से देखते हैं, देखिएगा सीआरसी जनरेटर जो है वो है आपका 1101 और डेटा जो है वो है आपका 1011011। तो आपको सीआरसी बिट्स कैलकुलेट करनी है, सीआरसी कैलकुलेट करना है। तो कैसे कैलकुलेट करेंगे, सी दिस आर डेटा, how many number of bits in CRC generator, 4, we add 3 redundant bits, 0, 0, 0, do XORing, 1101 1 1 0 1 1 0, copy remaining data here, start with 1, this is 0, this one is 0, this one is 0, 1 1. Next, start one from this. Take last n minus 1 bits, because if I take this one, there is no more data, so we take last n minus 1 bits, last n minus, n is 4, we take these 3 bits, this is the CRC. Then what sender do, sender sends 0 1 0 1 1 0 1 plus these 3 CRC bits, receiver receive this data and again calculate the CRC. If CRC is 00, it means receiver think it receive corrected data. Please note this,
after that we will see what will happen in receiver receiver end. नोट हो गया? यस सर। हेलो, अब देखिएगा रिसीविंग एंड पे क्या होगा, रिसीवर ने ये डेटा कैलकुलेट किया, रिसीवर फिर से क्या करेगा, सीआरसी कैलकुलेट करेगा। इफ इट सीआरसी इज 00 देन रिसीवर थिंक डेटा रिसीव डेटा इज करेक्ट। व्हाट इज पॉलीनोमियल जनरेटर calculate CRC. This one is the leading one. Start from this 0 0 0 1 1 0 1 0. This is the leading one 0 0 0 0. Copy this. All bits are zero. It means receiver receive correct data. It means receiver receive correct data. Clear? Next, see what is checksum. What is checksum? Checksum, it is used in transport layer. Suppose we have data. Checksum can be 4-bit checksum, 8-bit checksum, 16-bit checksum, 32-bit checksum. It is used in transport layer. How to calculate the checksum? This is our data. Suppose we use a 8-bit checksum or 4-bit checksum. Checksum will be in power of 2s, 4-bit checksum, 16-bit checksum, 32-bit checksum. We use 4-bit checksum. How to calculate the redundant bit? These R bits are redundant bits. How to calculate? This is our check data divided into 4 bits, divided into 4 bits. First 4 bits, second 4 bits, third 4. Add these 4 bits
and takes one's complement, add these three blocks. First we add this, next add this one, and take one's complement of this. Whatever we get, this is our checksum. Send checksum with data to the sender. Again, sender calculate the checksum. If checksum is 0, 0, all bits are 0. It means receiver receive correct data. Receiver receive correct data. Clear? ये आपका checksum है. आप लोग पहले पढ़ चुके हैं, इसलिए जल्दी जल्दी करा दे रहा हूँ. Hamming distance आपने पढ़ा था, Hamming code. Yes, sir. देख लीजिए एक बार जल्दी से, हैमिंग देख लेते हैं. हैमिंग कोड क्या होता है? एम डेटा बिट्स हैं, एम डेटा बिट्स हैं, तो आर रिडंडेंट बिट्स जो होंगी. अब आर कैसे कैलकुलेट किया जाता है? इस इक्वेशन से कैलकुलेट किया जाता है. इस इक्वेशन से 2 की पावर आर लेस ग्रेटर देन इक्वल टू एम प्लस आर प्लस 1. तो मान लीजिए मेरे पास डेटा जो है 4 बिट का है, तो वॉट इज द मिनिमम वैल्यू ऑफ आर? 4 प्लस आर प्लस 1 प्लस 1. अगर मैं यहाँ 1 रखता हूँ आर की वैल्यू, तो 2 greater than equal to 4 plus 1 plus 1, no. अगर मैंने 2 रखा तो 4 greater than equal to 4 plus 2 plus 1, no. तो R की वैल्यू अगर मैं 3 रखता हूँ तो ये 8 हो जाएगा. ये 4 plus 3 plus 1, तो 8. R की वैल्यू 3 जो है वो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रही है. मीन्स मिनिमम R की वैल्यू क्या होगी? अगर मेरे डेटा बिट में 4 बिट्स हैं तो 3 होगी. मुझे 3 रिडंडेंट बिट्स चाहिए. अब क्या है, मुझे उनकी लोकेशन चेक करना है कि किस किस लोकेशंस पे होंगी. वी शुड कीप देम इन स्पेसिफाइड पोजीशंस. व्हाट आर द पोजीशंस? ऑलवेज 2 की पावर n, ऑलवेज 2 की पावर n. मींस 0 0 पोजीशन पे होगी. मींस 2 की पावर n, अगर मैं 0 रखूंगा तो फर्स्ट पोजीशन पे होगी. अगर 2 की पावर n की पावर 1 रखता हूं तो सेकंड पोजीशन पे होगी. अगर n इक्वल टू 2 रखता हूं तो फोर्थ पोजीशन पे होगी. अगर मेरे पास 4 बिट का डेटा है और 3 बिट मेरे रिडंडेंट बिट होंगे, तो पोजीशन क्या होगी? फर्स्ट, सेकंड पोजीशन ये वाली, और फोर्थ पोजीशन. ये 3 पोजीशन पे मेरी रिडंडेंट बिट्स रहेंगी. इन 3 पोजीशन पे मेरी रिडंडेंट बिट्स रहेंगी. ये चीज क्लियर है? पोजीशन फाइंड आउट करना कि भाई पोजीशन कहाँ कहाँ रिडंडेंट बिट्स रहेंगी आपकी. ये चीज क्लियर है? यस, बोलिए. हेलो भैया, आप लोगों की आवाज नहीं आ रही है. ये चीज क्लियर है आपको या नहीं है? मेरी आवाज आ रही है आपको? अभिषेक आनंद, आकांक्षा परिहार, यस सर. क्लियर है या नहीं है? आप लोग एक बार में बोल ही नहीं रहे हैं. यस सर. चलिए नेक्स्ट देखेगा आगे. अब सेंडर कैसे कैलकुलेट करता है ये बिट्स को, वो हमें चेक करना है. इसमें दो तरीके की पैरिटी यूज करते हैं हम, इवन पैरिटी और ऑड पैरिटी. मैं इवन पैरिटी को यूज कर रहा हूँ, इवन पैरिटी को यूज कर रहा हूँ. अब जैसे ये आपका देखिएगा, 4 बिट डेटा था, 1 2
तीन चार पाँच छ सात, तो पैरिटी बनी, यहाँ आई आपकी, यहाँ आई और डेटा यहाँ था, पैरिटी बिट यहाँ थी, डेटा बिट ये है, डेटा बिट ये है और डेटा बिट ये है। अब हाउ टू कैलकुलेट द पी वन, पी वन कैसे कैलकुलेट करता है देखिएगा। फर्स्ट टेक दिस बिट, टेक दिस व्हाट बिट पी वन, फिर अल्टरनेट बिट्स हमको चूज करनी है, डी थ्री डी फाइव डी सेवन, इससे हम कैलकुलेट करेंगे आपका पैरिटी बिट। और पी टू कैसे कैलकुलेट करेंगे, पी टू फिर दो दो के डिफरेंस है, पी टू देन दिस टू कॉम्बिनेशन, लेफ्ट दिस टू, अगेन दिस टू कॉम्बिनेशन, पी टू डी थ्री डी सिक्स डी सेवन। पी फोर कैसे कैलकुलेट करेंगे, चार चार के कॉम्बिनेशन लेंगे, फिर चार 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 आपको छोड़ना है, तो पी थ्री कैसे, पी फोर कैसे कैलकुलेट होगा, पी फोर डी फाइव डी सिक्स डी सेवन। अब हम जब इवन पैरिटी यूज कर रहे हैं, तो मान लीजिए आपका डेटा क्या था, ये आपकी डी सेवन बिट है, ये डी सिक्स बिट है, ये डी फाइव बिट है, ये डी थ्री बिट है, तो व्हाट इज डी थ्री, डी थ्री इज वन, व्हाट इज डी फाइव, डी फाइव इज वन, डी सेवन इज वन, दीज आर द नंबर ऑफ, हाउ मेनी नंबर ऑफ बिट्स, थ्री। व्हाट इज पैरिटी वन, पैरिटी इज वन, मेरा ये डेटा P1 मैंने कैलकुलेट कर लिया, क्या हो गया वन। अब P2 मुझे कैसे कैलकुलेट करना है, D3 D6 D7, व्हाट इज D3 वन, व्हाट इज D6 जीरो, व्हाट इज D7 वन, इवन नंबर ऑफ बिट्स है तो मैं एक जीरो ऐड कर दूंगा। सेम ऐसे ही P4 कैलकुलेट हो जाएगा, D5 क्या है आपका वन, D6 जीरो, D7 वन, व्हाट इज P4 bit 0 because we have even number of ones. तो मेरे पास P1 क्या आ गया, P1 आ गया आपका 1, P2 आ गया 0 और P3 आ गया, सॉरी P4 आ गया 0। अब मैं ये इस पोजिशन पे रख के डेटा को सेंड कर दूंगा, डेटा को सेंड कर दूंगा, तो ये डेटा जो है वो सेंड हो गया। ये P1 बिट है, ये P2 है, ये P4, क्लियर है, तो ये डेटा सेंड हो जाएगा रिसीवर, ये चीज क्लियर है। यस सर। नेक्स्ट देखिएगा, हाउ रिसीवर चेक देयर इज एनी एरर और नॉट, रिसीवर कैसे चेक करेगा कि कोई एरर है कि नहीं। वी आर यूजिंग इवन पैरिटी, वी आर यूजिंग इवन पैरिटी, अगेन रिसीवर जो है वो कैलकुलेट करेगा पी वन पी थ्री एंड सॉरी पी वन पी टू एंड पी फोर। तो ये डेटा रिसीव किया रिसीवर ने, ये क्या था आपका पी वन, ये पी टू, ये डी थ्री, ये P4, D5, D6, D7। अब P1 कैसे कैलकुलेट करते हैं, P1, D3, D5, D7। What is P1 1? What is D3? D5, D7। Even number of bits है, it means P1 ये इतना करेक्ट है। अब P2 कैलकुलेट करेगा, P2 कैसे कैलकुलेट करेगा, P2, P3, D6, D7। उसने चेक किया इवन नंबर ऑफ बिट्स वन है, इट मींस ये भी करेक्ट है। सेम ये चेक करेगा, देयर इज नो एरर, देयर इज नो एरर, देयर इज नो एरर। अगर एरर होती है नॉइज के कारण, मान लीजिए ये आपका वन हो गया, ये जीरो है, ये वन है, ये जीरो है, वन जीरो वन, तो उसने पी वन चेक किया तो उसको क्या मिला, ये मिला, इट मींस इवन नंबर ऑफ वंस नहीं है, इसका मतलब डेटा करप्टेड है, डेटा करप्टेड है। P2 कैलकुलेट किया,
तो उसको इवन नंबर ऑफ वंस नहीं मिले, तो इसका मतलब डेटा करप्टेड है, डेटा करप्टेड है। इस तरीके से वो एरर को डिटेक्ट करता है, एरर को डिटेक्ट करता है। अब एरर करेक्शन कैसे करता है, एरर को एरर की करेक्शन कैसे करता है, लोकेशन कैसे फाइंड आउट करने हैं। अब जैसे उसने P1 चेक किया, P1 उसको क्या मिला, मान लीजिए ये डेटा रिसीव किया तो P1, D3, D5, D7। अब उसने कैलकुलेट किया तो यहाँ तो ऑड नंबर ऑफ वंस है, ऑड नंबर ऑफ वंस है, इसका मतलब P1 क्या होना चाहिए था, वन होना चाहिए था। P1 क्या होना चाहिए था, वन होना चाहिए था, ठीक है। सेम P2 के लिए चेक किया, P2 क्या है, जीरो है, P2 जीरो है, जबकि P2 होना क्या चाहिए था, वन होना चाहिए था, P2 होना क्या चाहिए था, वन होना चाहिए था। P4 जब कैलकुलेट किया तो यहाँ ऑड नंबर ऑफ वंस है, लेकिन यहाँ होना क्या चाहिए था, वन होना चाहिए था। इस तरीके से वो एरर का करेक्शन करता है, एरर का करेक्शन करता है। आप लोकेशन कैसे फाइंड आउट करते हैं कि कौन सी बिट करप्ट हुई है, तो P1 क्या होना चाहिए था, वन, और P2 भी वन होना चाहिए था, P3 भी वन होना चाहिए था, मतलब सेवंथ बिट। इसको डेसिमल में जब आप कन्वर्ट करोगे तो यहाँ से पता चलेगा कि भाई सेवंथ लोकेशन पे बिट चेंज हुई है, सेवंथ लोकेशन पे बिट चेंज हुई है, तो आप उसकी उसको चेंज कर देंगे, उसको चेंज कर देंगे, ठीक है। अब हैमिंग डिस्टेंस कैसे कैलकुलेट करते हैं देखिएगा, यहाँ तक देख लें, कोई डाउट है तो मुझे बताएं, फिर हम हैमिंग डिस्टेंस कैलकुलेट करना देखते हैं कि हैमिंग डिस्टेंस कैसे कैलकुलेट करते हैं। देख लें यहाँ तक, कोई डाउट है तो पूछ लें। यस, हो गया। देखिएगा हैमिंग डिस्टेंस कैसे कैलकुलेट करते हैं, हैमिंग डिस्टेंस कैसे कैलकुलेट करते हैं। सबसे पहले तो हम इसको ब्लॉक कोड्स में डिवाइड करते हैं। द नंबर ऑफ बिट्स डिफरेंस इज कॉल्ड हैमिंग कोड, हैमिंग कोड। देखिएगा मेरे पास ये डेटा था, मैंने इसको तीन तीन बिट्स में कैलकुलेट कर लिया, ये C1 है, ये C2 है, C3 है, C4 है। अब मैं C1 और C2 का डिफरेंस निकालूंगा। सबसे पहले C1 C2 का डिफरेंस निकालूंगा, ये बिट डिफर कर रही है, ये बिट डिफर कर रही है, ये बिट डिफर कर रही है, तो डिफरेंस कितना आ गया, 3। फिर मैं C1 C3 का निकालूंगा तो एक बिट ये डिफर कर रही है, सिर्फ एक बिट डिफर कर रही है। C1 C4 का निकाला तो एक और दो बिट डिफर कर रही है।
फिर मैं सी टू सी थ्री निकालूंगा, सी टू सी टू सी टू और सी थ्री में एक और दो बिट डिफर कर रही है, सी टू सी फोर में एक बिट डिफर कर रही है, सी थ्री सी फोर में दो बिट तीन बिट डिफर कर रही है। तो अब इनमें जो भी मिनिमम होगा, जो भी मिनिमम होगा, दैट इज द हैमिंग डिस्टेंस, दैट इज द हैमिंग डिस्टेंस। क्लियर? हैमिंग डिस्टेंस हेल्प टू करेक्ट एरर एंड डिटेक्ट कैपेबिलिटी, डिटेक्ट कैपेबिलिटी। हैमिंग डिस्टेंस आपको क्या डिनोट करता है? डी प्लस वन। ये इतनी बिट्स को अगर जो मिनिमम हैमिंग डिस्टेंस है उससे प्लस वन बिट्स को अगर एरर है तो हम डिटेक्ट कर सकते हैं, तो हम डिटेक्ट कर सकते हैं। सपोज इसमें क्या था, हैमिंग डिस्टेंस वन था, तो मैं टू बिट एरर डिटेक्ट कर सकता हूँ, सिर्फ टू बिट एरर डिटेक्ट करता हूँ। अगर हैमिंग डिस्टेंस टू होती तो मैं टू प्लस वन बिट्स को एरर डिटेक्ट कर सकता था। डी मेन इक्वल टू, व्हाट इज डी मेन इक्वल टू? एस प्लस वन। एस क्या है? नंबर ऑफ बिट टू डिटेक्ट, टू डिटेक्ट, नंबर ऑफ बिट टू डिटेक्ट। डी मेन इक्वल टू टू टी प्लस वन। व्हाट इज डी? नंबर ऑफ बिट्स टू करेक्ट, नंबर ऑफ बिट्स टू करेक्ट। क्लियर है? या इसको आप डी भी लिख सकते थे, मैंने ऐसे लिख दिया क्योंकि ये डी मिन है इसलिए रिप्रेजेंटेशन दूसरा ले लिया है। डी मिन इक्वल टू एस प्लस वन। एस क्या डिनोट करता है? नंबर ऑफ बिट्स टू डिटेक्ट, नंबर ऑफ बिट्स टू डिटेक्ट। और टू टी प्लस वन, डी मिन इक्वल टू टू टी प्लस वन। टी क्या है? नंबर ऑफ बिट्स टू करेक्ट, हाउ मेनी नंबर ऑफ बिट्स वी कैन करेक्ट। क्लियर है? सपोज डी मीन इक्वल टू फोर, डी मीन इक्वल टू फोर, तो व्हाट इज एरर डिटेक्शन एंड व्हाट इज एरर करेक्शन कैपेबिलिटी? डी मीन इक्वल टू एस प्लस वन, इट मीन्स इट डिटेक्ट अप टू थ्री बिट एरर, इट डिटेक्ट अप टू थ्री बिट एरर। डी मीन इक्वल टू टू टी प्लस वन, डी मीन फोर, t equal to 3 by 2, it means 1.5, no, it detect on, it correct only 1 bit, it correct only 1 bit, clear? Note, dmin equal to even, capability of error correction is wastage, dekhega 0.5 wastage ho gaya na, 0.5 is wastage, if dmin is odd, dmin is odd, then there is no wastage, then there is no wastage. बाकी ये आपका एरर करेक्शन और डिटेक्शन हो गया है, ठीक है। यहां एक जगह मैंने कहीं नोट और लिखा होगा, वो और आप देख लीजिएगा। एक मिनट वेट कीजिएगा, मैं देख रहा हूं। यस, ये कुछ प्रॉपर्टीज हैं जो लास्ट में दी हुई हैं, इनको आप एक बार देख लीजिएगा। प्रॉपर्टीज ऑफ सीआरसी जनरेटर, इट शुड नॉट बी डिविजिबल बाय एक्स, दिस कंडीशन गारंटीज दैट ऑल द वर्स्ट एरर ऑफ लेंथ इक्वल टू द लेंथ ऑफ द पॉलिनोमियल आर डिटेक्टेड। इट शुड नॉट बी डिविजिबल बाय एक्स, दिस कंडीशन गारंटीज दैट ऑल द वर्स्ट एरर ऑफ द लेंथ equal to the length of the polynomial are detected. It should be divisible by x plus 1. It should be divisible by x plus 1. This condition guarantees that all the worst error affecting an odd number of bits are detected. अगर हमें odd number of bits detect करनी है तो जो polynomial generator है वो आपका x plus 1 से divisible होना चाहिए। CRC can detect all single bit error. CRC can detect all double bit error provided the divisor contain at least three logic ones.
CRC can detect any odd number of bits provide the either divisor is a factor of x plus 1. Already हम यहाँ लिख चुके हैं उसको. CRC can detect all burst error of length less than the degree of the polynomial. Means up to polynomial तक ये detect कर सकता है. CRC can detect most of the larger burst error with high probability. तो ये आपका था error correction and detection. कोई डाउट है तो यहाँ देख लीजिए, नहीं हम आगे न्यूमेरिकल देखते हैं. यस, कुछ पूछना है तो आप लोग पूछ लीजिए, अदरवाइज हम लोग कुछ क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं. चलेगा, ये क्वेश्चन सॉल्व कीजिएगा आप लोग जल्दी से. गेट 2021 का क्वेश्चन है. कंसीडर द साइक्लिक रिडंडेंसी चेक हैज चेक बेस्ड एरर डिटेक्टिंग स्कीम हैविंग जनरेटर पॉलिनोमियल दिस. सपोज द मैसेज इज दिस इज टू बी ट्रांसमिटेड. चेक बिट्स C2, C1, C0 आर अपेंडेड एट द एंड ऑफ द मैसेज बाय द ट्रांसमीटर यूजिंग द अबव सीआरसी स्कीम. द ट्रांसमिटेड बिट स्ट्रिंग इज डिनोटेड बाय दिस. The value of the C2, C1, C0 means CRC bits calculate करनी है आपको. जल्दी से कीजिए.
यस, किसी का आंसर आया? देखिएगा पॉलिनोमियल जनरेटर क्या होगा, 1 1 0 0, पॉलिनोमियल जनरेटर क्या होगा, 1 0 1, इसको ऐसे लिख सकते हैं 1x की पावर 3 प्लस 0x स्क्वायर प्लस एक्स की 1 × x की पावर प्लस 1 × x की पावर 0, तो 1 0 1 1, दिस इज योर पॉलिनोमियल जनरेटर 1 0 1 1. व्हाट इज योर डेटा, 1 1 0 0 0 एट 3 bits n minus 1 bits, 1 0 1 1, this one is 1 1 1 0. Copy these 3 bits again, start with the start bit 1 leading 1, this one is 1 0 1. Copy these 3 bits again, start with the leading 1, this is 0, this is 0, this is 0, this one is 1 0 0, this is leading 1, but after leading 1 we cannot have 4 bits, so stop here, last 3 bits take as a CRC bit, so 1 0 0 is the CRC bit, answer is C. Clear? Yeah. चलिए अब इसके आगे का कल देखेंगे, कोई डाउट है किसी को तो पूछ सकता है. कोई डाउट है तो पूछ सकते हैं, अदरवाइज यू कैन लीव द क्लास. चलिए, थैंक यू वेरी मच.